जन्नत में जाने की दुआ ज़रूर सुन के जाइए। जामे तरमीज़ी की हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स ये छोटी सी दुआ रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ ले तो जन्नत अल्लाह ताला से ख़ुद कह देंगी कि या अल्लाह, तू इस शख्स को जन्नत में दाखिल फरमा। ये दुआ अभी मेरे साथ पढ़े, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह। इस वीडियो को दूसरे मुसलमानों के साथ शेयर कर लीजिएगा, क्योंकि इस्लामी बात फैलाना सदका है।